तो हेलो बॉय गेमर्स। तो आप लोग को वापस स्वागत है मेरी नई वाली वीडियो में। और आप लोग को बता दूं, मैं ये आप लोग को गाड़ी चलाती हुई दिख रही है, ये मैंने आपको इसका चीट कोड देने वाला हूँ। इसी के साथ आपको नया घर कहाँ पर लॉन्च होगा, किधर आएगा, सब आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। और उसी के साथ आप लोग इधर टीरेक्स डायनासोर को चला सकते हो, इसका चीट कोड बताने वाला हूँ। और आगे आप लोग देखते रहिए आपको क्या क्या चीट कोड में चाहिए और क्या क्या मिलेगा। तो आप लोग सब लोग ये सब देखते रहिए और आपको बताना कि आप लोगों को गेम में क्या क्या चाहिए। और आप लोग कमेंट में नहीं बता सकते, लेकिन आप लोगों को मैं अपनी इंस्टाग्राम आईडी दे दूँगा, उसमें आप लोग मुझे बता देना। उसी के साथ आप लोग को नया अपडेट में टैंक देखने को मिलेगा, जो आपको चीट कोड बताने वाला हूँ। उससे पहले आप लोग ये थोड़े पिक्स देख लीजिए जो आप लोगों को अपडेट के अंदर मिलने वाले हैं। और वही अपडेट में आप लोगों को बहुत कुछ मिलने वाला है, जैसे कि ये घर, यहाँ पर आप लोग बड़ी पिक्स भी देख सकते हैं। उसके पीछे वाली बिल्डिंग भी चेंज होने वाली है। यहाँ पर जो आप लोग को खुला प्लेस दिख रहा है, ये भी चेंज होगा। मस्टैंग आने की बात बहुत हो रही है हमारी गेम में। मस्टैंग को तो डालना ही चाहिए, क्योंकि मस्टैंग एकदम मस्त गाड़ी है। और इसके साथ आप लोग को बता दूँ कि मस्टैंग में आप लोगों को ज़्यादा कुछ नहीं, बल्कि आप लोगों को बाइक और मस्त मस्त गाड़ियाँ देखने को मिल जाएंगी। उसी के साथ आप लोगों को बता दूँ कि अपडेट की डेट फिक्स हो चुकी है। 25 या 26 तक आप लोगों को मेरा अपडेट देखने को मिल जाएगा। और उसके साथ देखने के बाद आप लोगों को बता दूँ कि आप लोगों को देखने का बहुत मज़ा आएगा ये। और आप लोग ही ये सब देख सकते हो। मैं बता दूं कि आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो, लेकिन मेरे चैनल को देखते ज़रूर हो। तो मेरे चैनल को कर लो लाइक और सब्सक्राइब। और सीधा मेरा वीडियो आएगा अपडेट के बाद या अपडेट के पहले। तो इसका उतना श्योर नहीं कि अपडेट कब तक आएगा, लेकिन अपडेट आएगा ज़रूर। और लेकिन अपडेट के बाद मेरी वीडियो आएगी। और ये 2 दिन वीडियो आएगी कि नहीं पता नहीं, क्योंकि अपडेट के लिए आप लोगों को थोड़ा वेट तो करना पड़ेगा। तो आप लोगों को बता दूं कि अभी के लिए बस इतना ही अपडेट में आया है। और कुछ भी लोड़े लोग दिखाएंगे कि ये आएगा वो आएगा, कुछ भी नहीं आएगा। टैंक आएगा, एंड्योर आएगा, न्यू हाउस आएगा और बात ख़त्म।